अस्सलाम वालेकुम। हाय गाइस, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे, अल्लाह के फजल करम से मज़े में होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। कम बैक टू अदर व्लॉग। भाई लोग, आज सीन ये है कि आज जल्दी उठ गया हूँ। देख सकते हैं आज आप हमारे गाँव का सुबह का मौसम कैसे होता है इधर सुबह। तो अभी उठ गया था क्योंकि काम है। वैसे तो अकेडमी शाम को जाते हैं, लेकिन आज है संडे है तो सुबह को बुलाया है। अभी जाना है अकेडमी, तो चलते हैं अकेडमी के, उसके बाद देखते हैं आगे। A few moments later. अभी से वापस आ गए थे और आके घर बस ये कपड़े शपड़े चेंज किए हैं। कज़न के घर दावत थी तो अभी उधर जाना है शहर में पिंडी की तरफ। तो चलो तैयार हो गया, अभी निकलता ही रहा। जैक जो है इसका पिछला टायर ख़राब हुआ है बाइक का, तो वो चेंज कराना है। तो ये इसलिए उठाया है। रास्ते में अगर कोई शॉप खुली हुई तो ये चेंज कराते हैं। 20 minutes later. मैं चेक की थी, एक दो दुकान है इधर अपनी रोड के ऊपर, तो उधर चेक किया है। उधर देखती है बंद है। तो कज़न इधर, ये गाँव है मेरे नानों का, ये कज़न रहता है तो ये थोड़ा बहुत काम कर लेता था, तो इसके पास आ गए हैं। तो इसे बोला है कर दो, लेकिन ये भी काम कर रहा है, क्या पता लगा ही दे। लगा दिया तो ठीक है, वरना नहीं तो फिर शायद आगे जाना पड़े उधर, फिर शहर से लगा लें। लेकिन तो इसकी हालत बहुत ख़राब हो गई थी, इसलिए अभी हमने बोला है चेंज करवा लें, ज़्यादा कोई रास्ते में मुसीबत ही ना बन जाए फिर। तो इसलिए तो अभी आए हैं इधर, इसे बोला है लगा दे। देखते हैं, लगा के दे रहे हैं कि कोई नहीं, तो लगा दिया तो ठीक है। फिर चलते। छोटे पतंग उड़ा रहे हैं, देख सकते हैं आप। घर की मेरे ख्याल में अपने खुद ही बनाई है। वह ये किसने बनाई है भाई? हैं? हाँ, वो उसी कज़न ने, इनके चाचू ने बना के दिया इनको। पतंग उड़ा रहे हो गई है। बाकी ये देख सकते हैं सारा ये खेत सरसों का लगा हुआ है। ये नीचे की क्या, अब इससे कौन उठाएगा? जाओ लेके आओ उधर। तो देखें इधर शुगर मेला यही है। बस ये छोटा सा गांव है इधर। हमारे वैसे उधर ही रहते थे पहले, हमारे जो है गांव उधर ही पहले रहते थे। फिर इधर हमारी ये सारी जिधर तक ये नज़र आ रही है ना, उधर तक सारी अपनी ज़मीन है। इसकी देखभाल के लिए फिर इधर ये आबाद हो गया। ये मेरा का घर है ये वाला। ये नीचे जो है ये वाला नानों का घर है। ये मामू के सामने मकान बने हुए हैं, ये सामने वाले ये भी मामू के मकान है। इन्होंने फिर इधर बात कर लिया, थोड़ा बहुत इंतज़ाम इधर बना लिए हैं। बाकी ये सारे जितने भी खेत नज़र आ गए हैं ना, ये सामने ये सारे जो है इन्होंने फिर संभाले हुए हैं सारा कुछ। हमारे भी इधर खेत हम भी आते हैं तो इधर गंदम भी काश्त करते हैं सारा कुछ। तो ये रखवाली कर रहे हैं इधर। तो अभी यही निज़ाम है सारा। कभी इधर आऊँगा फिर वीडियो बनाने के लिए सारा कुछ आपको बताऊँ। नीचे नाना तो फोत हो गए, तो नानू के साथ चलते हैं, नानू को मिलते हैं। बाकी ये देखे हमारी तरफ तो कुत्ते शुत्ते नहीं है। ये इन्होंने मेरे एक कज़न ही है मामू का बेटा, उसने रखी हुई है। एक वो उसका बेटा उधर ऊपर चढ़ा। ओए गिरोगे, नीचे उतर जाओ। नानू को मिलते हैं तो फिर देखते हैं आगे क्या सीन है। देखता हूँ फिर ऊपर आके लगा के दिया टायर चेंज करके कि नहीं, तो फिर मिलते हैं। सारे खेत इधर, ये थोड़ा बहुत बाग भी लगाया हुआ है ने इधर सामने। तो देखता हूँ अभी जाके मिलता हूँ, फिर शायद इधर बाग की तरफ ही आऊँ, दिखाता हूँ क्या कुछ लगाया हुआ है। बैठा हुआ था ऊपर, आया देखा है चेंज हो गया, तो भी निकलते हैं आगे। लेट हो गए, जाके पहुँचना है उधर। उधर से गुजरा सा भी देखा है, ये कज़न ने कहीं से पकड़ा है, देख सकते हैं ये। ओहो लो, ये देखे मस्ती कर रहा है। अभी कितने दिन हुए पकड़े हुए हैं भाजी? कितने दिन हुए पकड़े हैं? कुत्ता है पापा? ओ मारी छोड़ी वैसे चूंडी खून नहीं निकला। तो अभी देखा है इधर इन्होंने पकड़ा है पैरट, ये मतलब देसी है। तो अभी चलते हैं, वो निकल गया भाई तो घर चलते हैं। तो अभी चलते हैं शहर की तरफ जाते हैं। वो भी टाइम बहुत हो गया है, जाके क्या होता खाना खाना दे रहे हैं। इधर रास्ते में रुके हो तो जब टायर उतार रहे हैं तो ब्रेक जो है वो उसका जो स्प्रिंग होता है पैडल के साथ वो तोड़ दिया था ने। तो अभी इधर वो सामने खड़ा है, उधर से ये चेंज करवा रहे हैं। तो चेंज करवा के तो फिर चलते हैं, लेट हो गए हैं बहुत।
जैसा कि पिछली वीडियो आपने देखा था कि इन्होंने एंट्री की थी, शायद इस बार करें। रोका तो था ने, लेकिन एक जानने वाला मिल गया था। ये स्कूल में गट्टे पढ़ते रहे, फिर उससे बातचीत हुई है तो फिर जाने दिया इन्हें। It's your boy. Yeah, yeah. Sensing. Left you bloody just immenses. Fuck around till you come to your senses. Approximately 10 hours later. पहुंच गए हैं घर, तो बहुत हो गया, क्या बता डांट भी थोड़ी बहुत पड़ जाए। तो चलते हैं ऊपर। देख पहुंच गए थे, अभी खाना शाना खा लिया, तो अभी जाते हैं अंदर, बैठते हैं, थोड़ी देर गपशप लगाते हैं। शायद इधर ही रुक जाए या फिर घर चले जाएं, कोई पता नहीं। जो कुछ हुआ सीन आगे दिखाते हैं आपको। बातों बातों में पता ही नहीं चला, टाइम बहुत हो गया, तो इन्होंने बोला है कि घर नहीं जाओ, इधर ही रुक जाओ। वीडियो को इधर ही एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें और जल्दी जल्दी 150 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा दें। और जो लोग कमेंट नहीं करते ना, वो कमेंट में मतलब ये सोच रहे हैं यार क्या कमेंट करूँ क्या करूँ, वो उधर मेरा नाम लिख दें, मोहम्मद रहीम, वो लिख दिया करें। अल्लाह हाफिज़।